हलो फ्रेंड्स इस पंजवानी अगेन फ्रेंड्स अगर आप जैंगो के प्रोजेक्ट को रन कर रहे हैं और टर्मिनल पे आपको एक वार्निंग डिस्प्ले हो रही है जिसमें लिखा है ओटो क्रियेटेड प्राइमरी की यूज़्ट वें नोट डिफाइनिंग अ प्राइम प्राइमरी की नहीं बनाया है ठीक है तो ये जान पोई प्राइमरी यूज़्ट को रहा है उसको प्राइमरी की नहीं दिया हुआ है तो यहां पे में क्या करूँगा में यहाँ पे इसमें जो पहले से बनी होई हमें primary की मिलती है id नाम का जो field हमें मिलता है ठीक है जो की auto field होता है मतलब उसकी value auto increment होती है पहला record insert करेंगे तो value 1 आ जाएगी दूसरे record में 2 आ जाएगी फिर तीसरे record में 3 आ जाएगी up to son तो वो id हमें already यहाँ पे jango provide करता है अगर हम नहीं बनाते हैं बट अगर हम खुद का id column यहाँ बना देते हैं तो हमें jango अपना वाला id column नहीं देता है ठीक है तो यहाँ पे अगर हम पहले से predefined jango का id column यूज़ कर रहे हैं तो हमें यहाँ पे कुछ setting करना पड़ेगा otherwise हमें यह problem display होगी ठीक है जो कि आपको मैंने यहाँ पे बताईए आपको ठीक है अगर इस तरीके से warning आ रही हो सकता है आपने project बनाया है एक system में उसमें कोई इसी warning नहीं आ रही बट आप किसी दूसरे system में जब उसको run करेंगे तो यह problem आपको display हो सकती है तो कैसे उसको resolve करना है बहुत simple है एक तरीका तो यह है कि आप खुद का क्या बना ले प्राइमरी की बना ले जैसे for example एक model class है category नाम का तो इसमें मैंने क्या किया एक खुद का column बना लिया खुद से column बना दिया id नाम का ठीके एंड इसमें मैंने बता दिया auto field primary की equal to true तो इस तरीके से अगर मैं बना लेता हूं मतलब में जैंगो का predefined primary की नहीं use कर रहा हूं ठीके तो आपकी problem resolve हो जाएगी एंड दूसरा अगर आपने use किया है predefined id column को as a primary की जो की एक auto field है तो आपको settings toward py में जाके ये line को लिखना है या आप settings toward py में कहीं भी last में लिख दें ठीके for example इसको मैंने copy किया and settings toward py में जाके ठीके आपके project में settings toward py फाई होगी तो आप इसको सबसे last में जाके पेस्ट कर दें यहाँ पे तो आपकी ये problem resolve हो जाएगी ठीके मैंने भी इस problem को face किया था ठीके मैंने screenshot लिया हुआ ये मेरे पास screen आई थी फिर मैंने उसको resolve किया था किस तरीके से मैंने settings.py में last में ये line लिख दी थी default underscore auto field मैं इसको screen को भी कर देता हूँ default underscore auto underscore field equal to jango.db.models.autofield ठीके हमने बता दिया कि हम क्या कर रहे हैं auto field को use कर रहे हैं ठीके तो ये इसका resolve करने का तरीका है thanks for watching अईस को milis dulu